चेंज करने वाला हूँ। इसके लिए मैंने ऑर्डर प्लेस किया था फ्लिपकार्ट से, जो कि मैं दिखाने वाला हूँ। ये रहा वो बैटरी, जो कि एक्चुअली यहाँ पे 3000 mAh का है। यहाँ पर मैंने ऑर्डर प्लेस किया था 3200 mAh का, जो कि सिंगलर है, लगभग मैच कर रहा था इसका मॉडल और इसके मॉडल से। चलिए साइज को मैच कर लेते हैं। साइज मैच करने के लिए देख लीजिए, हमें सबसे पहले यहाँ पे से 34 है, मतलब कि यहाँ पर 3.4 मिलीमीटर है ये थिकनेस है। यहाँ 4 थिकनेस है, ये थोड़ा मोटा होने वाला है बैटरी, लेकिन ये इसका वेट 60 है, जबकि ये छोटा है इससे। ये इसका वेट है 72, और ये है 98 और ये है 90, तो इससे छोटा होने वाला है बैटरी, इसलिए छोटा है। ठीक है, देखते हैं इसको सेट करके। देख लीजिए, पहले प्लस वाला और माइनस वाला दोनों तार को इसमें अटैच करना है। आप आयरन शोल्डर के हेल्प से इसको हटा लीजिए और इसको जैसा कि यहाँ पे लगा हुआ है वैसे ही लगा लीजिए। सबसे पहले आपको इस बैटरी को रिमूव करना होगा। ध्यान दीजिए, इसको चिपकाया गया है आपके LCD डिस्प्ले के साथ, तो आपको इसको ध्यान से हटाना है। किसी भी चीज़ से आप जो कि धारदार ना हो, उससे आप कोने में घुसाइए और उसके गम को हटाइए। उसके बाद हटाने के बाद बैटरी को अटैच कीजिए स्लोली स्लोली। तो बहुत हार्ड है। चलिए, ये उठ गया। दोनों तरफ गम था। बैटरी तो ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गया है, लेकिन है इसमें पावर है अभी भी। अब इसको उठाना होगा, इसको आयरन की मदद से उठा लीजिए। चलिए, ये मैंने इसको रिमूव कर दिया और इसको लगा दिया है। अब देखते हैं ये ऑन होता है कि नहीं। अब लेकिन आप इसको चार्ज करने के बाद ऑन करें, मैं बस आपको दिखाने के लिए ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए, ये ऑन तो हो रहा है, मतलब कि बैटरी ठीक ठाक लग गया है। अब आप इसमें गोंद या फिर कुछ चिपका लें अंदर में और फिर इसको फिक्स कर लें। इसको ऑन होने दीजिए। ये देख लीजिए, हमारा बैटरी चार्ज है 60%।
ठीक है, अब मैं इसको बंद कर देता हूँ और